रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करना सब ठीक ठाक होंगे जी। आज का माशाल्लाह व्लॉग है, आज सैड व्लॉग है। वो बहुत ही ज़्यादा दुख लगा है। वो कौन सी चीज़ का आपको दिखाते हैं। मुझे तो कसम से बहुत दुख लगा कि हमारा एक खरगोश फोत मर गया। कैसे मरा है वो भी आपको बताते हैं। मुझे तो बहुत दुख लगा। एक दिन लेके आए हैं। आपने पिछली वीडियो में देखा अनबॉक्सिंग की थी, तो रात को ना बिल्ली पड़ी। बिल्ली एक खरगोश उठा के ले गई है। दो खरगोश नहीं थी और एक खरगोश था, तो उनके लिए घर भी बनाया था। मैं व्लॉग नहीं था बना पाया। जब खरगोश बिल्ली ले गई तो मैंने जल्दी जल्दी उनका घर बना लिया था। तो इसकी वजह से ना घर के अंदर से ना उठा के ले गई है। वो खरगोश हैं वो बाहर निकाला हुआ है, देखे वो बाहर बैठे हुए हैं। उनके लिए इधर एक लेके आया था, तो ये उनका घर था। चेक करें माशाल्लाह, इनका घर ये था। तो इसकी वजह से ना यहाँ से ये देखें, ये रैबिट वो रैबिट चला गया। यहाँ ये सुराख छो बड़ा था, इसकी वजह से ना बिल्ली ने एक खरगोश ले गई थी। ये देखें माशाल्लाह अंदर चले जाते हैं। वो देखें माशाल्लाह माशाल्लाह चेक करें। वैसे ना मैंने घर में अभी लीम्बा नहीं है, इसकी वजह से मैं व्लॉग भी नहीं था बना पाया कि मैंने खरगोश का घर बनाया। तो मैंने जल्दी जल्दी बना लिया था। तो एक खरगोश बिल्ली ले गई थी। वो खून तो नहीं वीडियो मैंने देना, और आपको मैं दिखाता हूँ। बेटा ये थी खरगोश नहीं थी, इसी वजह से मैंने उसके मुंह में वो रखा हुआ है कि खून नहीं आने देना। तो देखिए मैं कहता हूँ बहुत दुख हुआ है। चेक करें जिसको ना, जब वो वहाँ रखी थी ना ध्यान भी मारा है कि कोई चीज़ नहीं थी। तो जब मैं सुबह उठाऊँ तो दो खरगोश भी बाहर थे। तो ये खरगोश नहीं था मिल रहा। तो मुझे ये था कि कहीं घर में ना छुप गया, और नहीं, ये तो बाबू के वेली दराज से ना निकला था। और उसने कहा कि ये तुम्हारी खरगोश जो बिल्ली खा रही थी। खरगोश ना जो इनके ना जब भी ऊपर से ना लीम कर फिर यहाँ ना छोटा सलाख करेंगे, ये बड़ा सलाख है। इसकी वजह से ना यहाँ से ये खरगोशों ने पढ़ा कि ये बिल्ली ने जो भी हुआ तो उठा के ले गई। काफ़ी चीज़ें रखी हुई यहाँ के। जब रात को ढकता हूँ तो ईंटें रखता हूँ, फिर वो कोई भारी चीज़ रखता हूँ कि फिर ना ले जाए। मुझे तो बहुत दुख हुआ यार, किसी ने गिफ्ट दिया था। एक को ये बात है सबसे बड़ी कि खरगोश नहीं थी। बहुत ही ज़्यादा दुख हुआ है वो यार, बड़ा दुख होया कि एक नवा गिफ्ट लभा ते फोत हो गई, मर गई। हुण इन्हूं असीं इंज ते नहीं छड्डना, हुण इन्हूं दफनावांगे ना तुहानूं विखावांगे। दफनाने वाला कोई गल्ल नहीं, जिहड़ी चीज़ नाल परिंदे नाल प्यार होए कि जिहदे नाल हूँ बंदा दफनांदा है, ते मैं इन्हूं दफनावांगा ते मैं नहीं सुट्टना उ'नें, क्योंकि अजें बड़ा प्यारा है। आए हन पैह्ले दिन लिया के छड्डेआ ही, तुहाडे सामने किड्डे सोहणे चुगदे हन। ते हुण एह्दी बजह तो ना इन्हूं असीं दफनावांगे। चूजे ने ओह् वेखो इत्थे क्यारी दे विच फिरदे रहिंदे ने आके। जेह्ड़े दो चूजे ने ना क्यारी दे विच आके फिरदे रहिंदे। इन्हां दा मैं खास कर ध्यान रखना, हून रखना करना, क्योंकि बिल्ली हुण आई है ते हुण उ'नें छोटियां नूं सगों बोझा पैंदी ऐ कुक्कड़ ते ओह् कुकड़ी। ऐ ना ही मिट्ठू ते ओह् पता नहीं मिट्ठी ही। ऐ दोवां दे नांऽ रखे ते वेखो माशाल्लाह किड्डे सोह्ने चुगदे ने पे। इनू घर नहीं बाहर जाके पैली च ना अपनी उत्थे पैली च नाल कई लै जाने ते इनू दफनाने नाल तुहानूं विखाने तेरे चोया ते पा ले तो छापर च असीं क्या हुण छापर च पा के नाल सड़का फुੱਲ भी लगे ने उत्थे नाल कब्रस्तान कई भी लैनी ते उत्थे जाके दफनावांगे। ते चलो फिर चलिए छेती खोले हैं नाल चूजे कबूतरां दे नाल चूजे फिरदे रहिंदे ने। पर जेह्ड़े दूसरे रैबिट ने ना दूसरे पास्से उ'नां दा घर बनाया, एह्दी बजह तो कल्ले हन बिल्ली चुक के लै गई। जे गुलाब सुट्टने हन ओह् साढ़े घर ही लग्गा फुल्लां दा बूह्टा जेहा, ते घरों ले ने। चलो हुण फिर चलिए नाल कई फड़िए दफनान चलिए नाल तुहानूं विखाइए। घर चों बाहर कड्ढेआ हुण मैनूं ते बड़ा ही दुख लगदा पिया यार। एड्डा मासूम खरगोश इक दिन मेहमान आए साहब मेरे कोल, ते तूं बिल्लिये खा रेहा एह् लब्भी इद्धर तो रंबा लैंदा ते सारा समान समून लैंदा, गुलाब शाल पत्तर शत्तर लैने होन अपने पैसे जाके दफनाने आं। ते कमेंट करके तुसें जरूर दस्सना है कि एह् खरगोश, मैं कहना मैनूं इन्ना क सोह्ना लगदा ही खरगोशें सारें नाल खरगोश सोहनी ऐ ही। जेह्ड़ी सोहनी चीज़ होंदी है ना नज़र लग जांदी, ते बड़ा ही दुख लग्गा। ते मैं कहना दिल चुक कीता। मैं रक्खेआ ऐ शामीं मैं जागना पेआ, घड़ी मुड़ी ध्यान मारना वा कि कुछ होआ ते नहीं खरगोश।
पर समझ ही नहीं लगी। सुबह उठिया वा तो कोई 5 बजे नाल तो खरगोश ही नहीं लभदा पिया, खरगोश ही लभदा पिया। फिर 2 खरगोश बाहर ने, बाकी लब्भा ही कुछ नहीं। फिर लभदा सर्च मैं कितने बड़े होना, कितने अंदर खुड कड्ढ ली होनी है, एक बच्चों च नहीं पता केड़ी। तो फिर कोई 2 ने वेख्या तो लब्भी बिच जब कहता तेरी खरगोशी नहीं बिल्ली मार गई। पैली के कोल आ गए हूँ, दफनाने पैली वसी है ना, आप इत्थे दफना ना। कैमरी मैन कोई बंदा नहीं आया, मैं कल्ले ही आया, मैं काम ते ही। चलो फिर आपे तुहानू विखाने ठीक है, इत्थे कड्ढने मैं फसल वाहनी है। मैं इधर कहना मैं नाल दी पाई कर, चलो इत्थे सही है। हूँ इत्थे ना कब्रस्तान कड्ढने नाल दफनाना है। कैमरा मैंने करना पे तो सही निकलती पई, तो उनको बसन कट के विखाने इतने खुदा कड्ढे कब्रस्तान। हूँ खरगोश कड्ढ के ना इत्थे नाप पे ना पूरी है कि नहीं वेने पे छोटा ही है, क्योंकि ये लत्तां दी सवारी तरह ना हूँ नक बनाने। बिल्ली ने बस सोया दंद लाया, तुहानू विखा नहीं सकदा, बड़ा ही दुख लगता पाया यार मैनू। मैं कल का दुख, कल का मैनू इन्ना क दुख लगता पाया कि फिर बेजबान बिल्ली मार के। बिल्ली मेरी गल सुन, बिल्ली बंदा कुछ कह भी नहीं सकता। कोई होए ना चीज़ बंदा फाड़ के तो तुहानू बिल्ली नू फाड़ के ना सुट आवांगे किते, क्योंकि एक बारी खा लिया ना फिर घड़ी मुड़ी दिल करेगा उनसे। राती भी आई ही पर नस गई, मैं डरा लिया नस गई। तेन बिल्ली फाड़ के ना छड्ड आवांगे। इंज ना सारे खरगोश चुक के लाइए तो असीं भी इंशाअल्लाह ना जल्दी ना आप ही छोटा ना स्मार्ट जू बनावांगे, छोटा जिहा कि छोटे जे थोड़ी जी जगह च इंट्रा ला के ना तो उत्थे ना घर बनावांगे खुड्डे, उत्थे खरगोश बगता भी इंशाअल्लाह लियावांगे, सील चूचे सारी चीज़ लिया के ना विखावा करांगे तुहानू। ओ जी कब्रस्तान बन गई है तो हुण खरगोश नू इहदे विच दफनाने। बस एक कोई चीज़ लियानी पैनी लकड़ियाँ, क्योंकि जो दफनाना तो लकड़ियाँ पा के ना छापर पा के तो फिर उत्ते मिट्टी सुट्टनी। सानू नज़दीक ही लभ गई ने जो लकड़ियाँ ने तोड़ने, लकड़ियाँ चुक लियां उत्थे रख के ना तो उत्थे रखने। माशाअल्लाह सही पूरा आ गया कब्रस्तान दे विच। हुण लकड़ियाँ तोड़ के ना जूते उत्ते रखने, नाल तुहानू विखाने। छोटियां तोड़दियां पैनियां ने, तोड़िए छेती रोज उत्थे सोटियां भी पा दियां ने ते छापर मैं नाल लिआंदे होने ते छापर पाने फिर मिट्टी पाने ते फिर फुल सुट्टने ते फिर चलिए घर। ओ जी उत्ते हूँ छापर छुपर पा रहा है, उन्हें जो लकड़ियां ने उत्ते रखने तो फिर मिट्टी पाने। चलो जी मिट्टी जी माशाअल्लाह खरगोश की कब्रस्तान बिल्कुल तैयार हो गई है। मेरे क्या जरूर दस्यो कि अच्छी बनी है कि नहीं है। बस गुलाब लैके आया, गुलाब दे फुल ते तू मैं साढ़े घर लगे हन, मैं चलो पा लांगे पाइए गुलाब दे फुल। गुलाब दे पत्तर शत्तर पा रहे हैं, चेक करो जी माशाअल्लाह जी कब्रस्तान बनाई है जी। खरगोश ते दफना हो रहे हैं। चलो फिर चलिए घर ही चक्कर लावा करांगे कि कोई चीज़ ना आए, क्योंकि जो मैं सोटियां रखियां ओहदे बाद चीज़ कोई नहीं आएगी तो है भी पिंडू बार कि किसी नहीं पता ही आने होने तो साढ़े पिंड जाने आंदे ने क्या के ना खोद लेंदे ते हुण असीं इंशाअल्लाह ध्यान रक्खा करांगे ते ओह दफना रहे। चलो चलिए फिर घर ते एक मैनू यह गल ही कि मैनू है कि बाहर भैनें च दौड़ गया, चलो लभदे ना मैनू है तो लाया होना ही ना कि चलो यार कोई भैनें च दौड़ के ने फाड़ लिया तो लभ भी गया मैनू, मैं तो लगता किसी ने फाड़ लिया पर नहीं फड़िया नहीं किसी ने भी कि बाहर पैलियां मैं क्या आ गया और कि दौड़ गया मैं कोई नवा है जाने यही वजह तो चुबक कहता और साढ़े उत्थे दराज से ट्रैक्टर खड़ारदे ने उत्थे ते ओहदी बाद तू उत्थे बिल्ली लेंदी एक बिल्ला
ਤੇ ਉਹ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲੈ ਗਿਆ। ਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਕਿਤੇ ਦੌੜ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਗੱਲ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਫੜ ਲੈਣਾ, ਜਾਨ ਤੇ ਬਚੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਨਾ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਐਂ ਵੇਖਿਆ ਦਿਲੋਂ ਦੁੱਖ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਦਿਲੋਂ ਕਿ ਐਡਾ ਪਿਆਰਾ ਖਰਗੋਸ਼ ਹਨ ਤੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲੈ ਗਏ ਬਿੱਲੀ। ਖਰਗੋਸ਼ ਫੋਟ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਸਭ ਕੁਛ ਭੁੱਲੀ ਜਾਣ ਡਿਆ ਵਾ। ਹੁਣ ਰੰਬਾ ਉੱਥੇ ਛੱਡ ਆਇਆ ਵਾ, ਰੰਬਾ ਲੈਣ ਜਾਣ ਡਿਆ। ਰੰਬਾ ਪਿਆ ਏ ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਹਾਂ, ਪਰ ਰੰਬਾ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਚੱਲ ਭੁੱਲ ਗਿਆ। ਮਕਦਰਾਂ ਚ ਫਿਰ ਕਬਸਤਾਨ ਵਹਾਣੀ, ਚਲੋ ਫਿਰ ਵਹਾਣੇ ਰੰਬਾ ਵੇਲੋ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਜੀ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਰੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹ भी दस्सियो कि कब्रिस्तान अच्छी बनी है कि नहीं। यही था छोटा सा व्लॉग जो खरगोश लेके आया, अनबॉक्सिंग किया। आपने कमेंट में बताना है कि खरगोश पहना का एक चूज है। तो यही था, कितना पसंद है, लाइक और शेयर को, चैनल को सब्सक्राइब करो। अल्लाह हाफिज़।